आज मेरे सारे ख्वाब पूरे हो गए। हम कुछ अलग बनवा रहे हैं जो कि पूरे पाकिस्तान में भी नहीं होगा। सुबह होते साथ ही मैं परिंदों के पास आता हूँ यार, पाँव रखने की बिना माशाल्लाह जगह नहीं होती। ईंटें तो काफी देर की आ गई थी, आज वो चीज बनने जा रही है जिसका इंतजार था। मैं इधर अपना काम कर रहा था, मुझे एक ऐसी न्यूज मिलती है कि मैं तो देख के यार रो ही पड़ता हूँ। हमारा मिनी तीतर जो कि मेरे दिल के सबसे करीब था आज हमें छोड़ के चले गया। ये मैं क्या कर रहा हूँ और इधर क्या बन रहा है ये तो मैं आपको अभी बताता हूँ। रेत और सीमेंट को मिक्स करके मैंने पानी भी डाल दिया और इधर हमारे परिंदों का ही कुछ बन रहा है। ईंटों को भिगोकर काम को मैंने यार स्टार्ट कर दिया और इधर से ना हमारे पिजन भी ना खुद ब खुद ही बाहर निकल आए हैं। आज हमारी ग्रीन नेट भी लग गई है, आपसे हमारे मिनीज में धूप नहीं आएगी। कबूतरों को उड़ाने के बाद मैं आपको बता दूं कि कल आपको एक सरप्राइज मिलने वाला है, इसलिए लाइक और फॉलो कर देना।